इनके, और एक बच्चा दूसरे का था, तो मैंने बचाने के लिए इस मादी के नीचे रख दिया था क्योंकि इसके बच्चे भी कुछ छोटे थे इसलिए। और ये काफ़ी अच्छा और स्वस्थ है, बच भी चुका है, देख सकते हैं बच गया है। ये 4 अंडे नुकसान है, आप देख सकते हैं। और ये छोटा बच्चा वो भी मैं दिखा देता हूँ किसके ये बच्चे थे। और इस हांडी में देखते हैं 5 अंडे थे इस हांडी में। आगे देख सकते हैं इसमें भी एक बच्चा है, 2 बच्चे होंगे शायद, कल ही मैं देखा था इसमें 2 बच्चे हैं। 7 अंडे इसमें भी थे, 2 बच्चे इसमें भी हुए हैं अभी। दोनों मादी है, दोनों ही बैठे हैं, दोनों ही एक हांडी में। बड़े हांडी होने के कारण ये आपको एक में ही बैठे हैं, देख सकते हैं आप। फिलहाल देखिए एक छोटा बच्चा है, ये शायद आज कल में ही हुआ है, शायद पेट के नीचे और भी बच्चे ये रखी है, हट नहीं रही है जो मैं आप सभी को दिखा सकूं। डिस्टर्ब करना सही नहीं है इनको। आइए आगे देखते हैं। तो इस हांडी में दोस्तों 5 अंडे थे, 5 में से एक बच्चा हुआ और ये बच्चा नीचे फेंक दी थी। इसी के बच्चे को मैंने उठा करके उस हांडी में रखा और वो बच्चा अभी अच्छा है और भगवान के दया से बचा है। देखिए दोस्तों इस हांडी में 2 अंडे थे, अभी फ़िलहाल 4 हो गए हैं। देखिए और इनके तो अंडे की बात ही अलग है। ये अनफर्टाइल अंडे देती हैं, इनकी बात छोड़ दीजिए आप। देख सकते हैं, देखते हैं ये चारों में शायद 2 अंडे ख़राब हो चुके हैं, तो शायद एक बच्चा और निकल सकता है इसमें, शायद। मैं कंफर्म नहीं बोल सकता लेकिन हो सकता हो। तो दोस्तों ये सॉफ्ट फूड आप तुरंत ही फेंक दिया करें, ये राइस वगैरह, और ज़्यादा सॉफ्ट फूड ना दें जब नस्ला वगैरह हो, तो इस सॉफ्ट फूड के कारण भी नस्ला होता है। ओके दोस्तों, आज की वीडियो इतना दूर तक ही थी ये टॉपिक। और अगर ज़्यादा नस्ला हो गया तो उसके लिए ORS या फिर नियो 15 यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं, देखिए काफ़ी सुंदर। ये देखिए इसमें भी कलर बहुत ही अच्छी आ रही है, देख सकते हैं आप सभी। अभी देखिए मादी उस बच्चे को भी पेट के नीचे रख